नमस्ते दोस्त, मुझे खुला आसमान बहुत पसंद है। अगर तुम मेरे लिए पेड़ बचाओगे तो मुझे रहने के लिए अच्छा घर मिलेगा। मैं हूँ तोता और मेरा काम है इस धरती को जिंदा रखना। तोते को बचाओ ताकि हमारा वातावरण बचा रहे। नमस्ते दोस्त, मैं सिर्फ उड़ता नहीं, मैं दिलों को जोड़ता हूँ। अगर तुम मुझे और मेरे आसमान को बचाओगे तो मैं हर दिन नई उम्मीद लेकर लौटूंगा। नमस्ते दोस्त, मैं हूँ जंगल का रंग, मैं हूँ मोर। जब तुम पेड़, पानी और जमीन बचाओगे तभी मेरे रंग जिंदा रहेंगे। नमस्ते दोस्तों, आज हम मिलेंगे एक खास जीव से जिसका नाम है सांप। क्या आपको पता है सांप बहुत शांत और सतर्क जीव। जंगल का सुपरस्टार है शांत शेर, हम सबका दोस्त शेर। वाइल्ड लाइफ सेव नेचर। हमारी रक्षा करो, हमें सब्सक्राइब करो और पेड़ पौधे बताओ।